हेलो फ्रेंड, आप सबका स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज मैं आप लोगों को मोबाइल के साउंड को इंक्रीज करने का 3 तरीका बताने वाला हूं, जिसकी मदद से आप लोग 100% मोबाइल का साउंड को इंक्रीज कर सकते हैं। दोस्तों, वो 3 तरीका क्या है, चलिए आगे बढ़ते हैं और वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहला तरीका दोस्तों, आप लोगों को एक सेटिंग करना होगा, जिससे आप लोगों का मोबाइल का स्पीकर में अगर धूल जमा हो चुका है तो वो क्लियर हो जाए। तो सेटिंग से आप किस प्रकार धूल को निकाल सकते हैं, तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले आपको सेटिंग पे क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने यहाँ पे आएगा इस प्रकार से इंटरफेस। उसके बाद नीचे आइएगा, नीचे जैसे आएगा आपके सामने आ जाएगा एडिशनल सेटिंग का ऑप्शन। उसके बाद यहाँ पे आपको एडिशनल सेटिंग पे क्लिक करना है। एडिशनल सेटिंग पे जैसे क्लिक कीजिएगा, उसके बाद फिर से आप नीचे कीजिएगा। उसके बाद एक आएगा आपको क्लियर स्पीकर पे क्लिक करना है। क्लियर स्पीकर पे जैसे क्लिक कीजिएगा, उसके बाद फिर से क्लियर स्पीकर फिर से क्लिक करना है। इसके बाद 30 सेकंड का एक आपका साउंड बजेगा, जिससे आपका मोबाइल का धूल कण साफ हो जाएगा। चलिए 30 सेकंड के लिए वो करता है। इस प्रकार से आप लोग 3-4 बार ये कीजिएगा क्लियर स्पीकर 30 सेकंड तक, जिससे आपके मोबाइल का साउंड क्लियर हो जाएगा और आपके मोबाइल में धूल कण वगैरह तो वो चढ़ जाएगा। और दूसरा तरीका दोस्तों क्या है, अगर इस तरीके से आपका मोबाइल का साउंड इंक्रीज नहीं होता तो दूसरा तरीका है आपका प्ले स्टोर पे आना। प्ले स्टोर पे आइएगा, उसके बाद यहाँ पे सर्च करना है आपको मोबाइल साउंड इंक्रीज है। मोबाइल साउंड इंक्रीज है। उसके बाद आपको बहुत सारे एप्लीकेशन मिल जाएगा। तो इस एप्लीकेशन में से आप लोग किसी एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं, जिससे आपका मोबाइल का साउंड 100% इंक्रीज होगा। तो ये एप्लीकेशन भी डाउनलोड कर सकते हैं। इसका 50 लाख डाउनलोड है, 50 लाख सबका इस एप्लीकेशन के ऊपर डाउनलोड है। तो दोस्तों, इसमें से आप किसी भी एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं, मोबाइल का साउंड को इंक्रीज कर सकते हैं। इसे 100% आपका मोबाइल का साउंड इंक्रीज हो जाएगा। और अगर ये दोनों करने से भी आपका मोबाइल का साउंड इंक्रीज नहीं होता है, तो फिर आपको क्या करना है, सबसे पहले तब आपको किसी मोबाइल रिपेयरिंग शॉप में जाना है और मोबाइल को उन्हें बोलना है कि मेरा मोबाइल का स्पीकर साफ़ कर दिए, जिससे मेरा मोबाइल का साउंड क्लियर हो सके। अगर वो मोबाइल का स्पीकर आपको साफ़ कर देता तो आपका मोबाइल का साउंड 100% इंक्रीज हो जाएगा। तो इन 3 तरीक़ों से आप लोग मोबाइल का साउंड को इंक्रीज कर सकते हैं। दोस्तों, आशा करता हूँ कि वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल का सब्सक्राइब